أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد اللہ سبحانہ تبارک و تعالی کا لاکھ لاکھ شکر و احسان کہ اس نے ہمیں مزید اتنی زندگی عطا فرمائی کہ ہم ایک مرتبہ پھر ماہ مبارک رمضان کے استقبال کے لیے ہم عطاً تیار ہیں. یہ ماہ مبارک رمضان اس سال جن حالات میں ہمارے درمیان آ رہا ہے سبھی ان حالات سے اچھی طرح واقف ہیں. پوری دنیا پر کرونا وائرس کا قہر حقیقتاً قہر الہی بن کر ٹوٹ رہا ہے اور ہماری بد اعمالیاں اور دنیا بھر میں بڑھتا ہوا ظلم اگر دیکھا جائے تو عجب نہیں کہ وہی اس قہر کا اور اس عذاب کا حقیقی سبب بنا ہوا. بہرحال لاک ڈاؤن کا قانون بیشتر ملکوں میں اور خود ہمارے ملک میں تمام شہروں میں پوری طرح نافذ ہے. لوگ اپنے اپنے گھروں میں قید ہیں, سڑکیں ویران پڑی ہوئی ہیں, مسجدیں اور عبادتگاہیں بند ہیں, انسانی زندگی پوری طرح مفلوج ہو کر رہ گئی ہے. ایسے میں یہ سوال ہمارے ذہنوں میں بہرحال گونج رہا ہے کہ ہم اس سال ماہ مبارک رمضان کی تمام دینی مصروفیات کو معمول کے مطابق کس طرح انجام دے سکیں گے. میں اس سلسلے میں آپ کی خدمت پیش کر دوں کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ سارے کے سارے حفاظتی اقدامات جن کی طرف ماہر ڈاکٹروں نے متوجہ کیا ہے اور حکومتی ادارے جن کے سلسلے میں اپنی ایکٹیویٹیز اور سرگرمیاں انجام دے رہے ہیں, ہم بھی اپنے آپ کو اس سے الگ نہیں کر سکتے. ہم پر خود شریعت کے نقطہ نظر سے اپنی جان کی حفاظت بھی واجب ہے اور ہم کسی بھی صورت میں دوسروں کے لیے بھی نقصان کا یا کسی جانی اور مالی خطرے کا سبب نہیں بن سکتے. ایسے میں اگر صلاح اسی میں ہے, مصلحت اسی میں ہے کہ ہم اپنے گھروں میں قید رہیں اور عمومی اجتماع سے پرہیز کیا جائے تو اسلام بھی اس بات کی اجازت نہیں دیتا, شریعت بھی اس بات کی اجازت نہیں دیتی کہ ہم ان قوانین کی خلاف ورزی کریں اور گھروں سے نکل کر مسجدوں میں جائیں اور معمول کے مطابق اپنے فرائض اور امر و عبادات کو انجام دیں. ماہ مبارک کے امر و عبادات کو اور ماہ مبارک کی دینی سرگرمیوں کو انجام دینا صرف مسجدوں, امام بارگاہوں اور عموم اجتماعات تک محدود نہیں ہے, بلکہ ہم گھروں میں رہ کر بھی ان اعمال و عبادات کو انجام دے سکتے ہیں. لہذا یہ بات میں بڑے اطمینان سے کہہ سکتا ہوں, چاہے وہ لاک ڈاؤن کا قانون یا دوسرے حفاظتی اور رعایتی اقدامات ہوں, ان تمام حالات میں, ان تمام صورتوں میں یہ سارے کے سارے وہ مسائل ہیں جو ہمیں کسی بھی قیمت پر ماہ
मुबारक की एक्टिविटीज से महरूम नहीं रख सकते हैं। बस ज्यादा से ज्यादा ये होगा कि हम उमूमी इज्तिमात में इन आमाल इबादात को नहीं अंजाम दे सकेंगे, मस्जिदों में नहीं जा सकेंगे। आमतौर पर जो मोमिनीन के इफ्तार कराने का एक सिलसिला रहा करता था, कोई साल नहीं अंजाम पाए जा पाए। और इसी के साथ साथ हम सवाब से भी महरूम नहीं रहेंगे। मिसाल के तौर पे फर्क कर लिए कि अगर हम मस्जिदों में इफ्तार को बहुत अहमियत देते हैं, तो इस साल हम सच ये सोचें कि हम सवाब से महरूम रहेंगे, ऐसा है। जो इफ्तार हम मस्जिदों में कराते हैं उसमें जो पैसा खर्च करते हैं, हम उन्हीं पैसों से गुलाबों और मसाकिन की मदद भी कर सकते हैं। कितने घर ऐसे हैं कि जो इस वक्त माली मसाइल से दो चार हैं, खासतौर पर वो लोग जो हैं बहुत हैं रोजाना खाते और कमाते हैं, जो उनकी जिंदगी घरों में मफलूज होकर रह गई है, बंद हैं, लिहाजा उनके यहाँ रोजाना के जरूरियात की तकमील का मसला, गजाई जरूरत है, ये सब बहरहाल वो मसाइल हैं कि जैसे उनके सामने है और इसमें दरपेश है, और हम उन मसाइल को हल कर सकते हैं। जैसा कि इससे पहले भी उलमा की तरफ से और दीनी तंजीमों की तरफ से लोगों से दरख्वास्त की गई थी कि माह रजब और माह शाबान में महाफिल वगैरह में जो पैसे खर्च किए जाते थे, अगर उन पैसों से हम फिर सवाब हासिल करना चाहते हैं तो हम अपने आप को महरूम न रखें, बल्कि उससे हम गुरब मसाकिन और जरूरतमंद अफराद की मदद में उसे इस्तेमाल करें। यही बात मैं माह मुबारक के इफ्तार के सिलसिले में कहना चाहते हैं। तो बहरहाल माह मुबारक वो आ रहा है, हमें कोशिश करना होगी कि हम माह मुबारक में जो हमें इस वक्त कहरी तौर पर फुर्सत हासिल हो गई है, हमारी जिंदगी जो घरों बंद है, हम अपने आप को महफूज रखें गैर जरूरी तफरियात से, बेजा कामों से, और अपना वक्त ज्यादा से ज्यादा अल्लाह की इबादत में, तिलावत कुरान में, नमाज शब में, तस्बीह तहरीर में, तौबा इस्तिग़फ़ार में, ज़ियारत शरह की तिलावत में और दूसरे नेक कामों में बसर करें। और ये हमारे लिए सबसे बहुत अहम मसला है कि हम जायजा नहीं कि हमारी जिंदगी में अब तक कितने रमज़ान, लेकिन वाकई हम अपनी दुनियावी मसूफियतों के बिना पर, किसी के सामने ऑफिस का मसला था, किसी के सामने दुकान का मसला था, किसी के सामने और दूसरी मसूफियात थी जो इंसानों को लोगों को माह मुबारक का हक अदा करने नहीं देती थी, इस साल हम खाली फुर्सत से, लिहाजा हम कोशिश करें कि अब तक अपनी जिंदगी में अगर हम माह मुबारक के हुकूक नहीं अदा कर सके, माह मुबारक में दिल खोल कर आमाल और इबादत नहीं अंजाम दे सके, तो इस वक्त हम इस फुर्सत से पूरे तौर पर फायदा उठाएं और अपना ज्यादा वक्त अल्लाह की इबादत में सर्व करें, और कोशिश करें कि ये रमजान हमारी जिंदगी का नायाब मुनफरिद तारीखी और यादगार रमजान बन जाए। मगर ये उस वक्त होगा जब हम रोजा सही मामलों में तमाम शरायत के साथ रहें, जबान का भी रोजा, आंखों का भी रोजा, कानों का भी रोजा, हाथों का भी रोजा, पूरे वजूद से रोजा रखें तमाम शरायत के साथ, जिसे पैगंबर ने फरमाया है कि रोजों में बेहतरीन अमल है वो हर नमाज से परहेज करना। तो हम अपने आप को उन तमाम कामों से दूर रखें जो अल्लाह रसूल और इमाम की नाराजगी का बायस बनते हैं, और इन तमाम आमाल इबादत के साथ साथ अगर वाकई हम अल्लाह रसूल की खुशनुदी हासिल करना चाहते हैं तो हमें अपना वक्त और अपनी तमाम कोशिशें गुरबा मसाकिन और जरूरतमंदों की इमदाद और उनकी कुमर की रामने खर्च करना चाहिए कि ये वाकई बहुत बड़े अजर का बाइस है। और हम ये दामे दिरहम कदम सुखाने जिस तरह से भी हम किसी को एक मदद कर सकते हैं, हमें इसमें हरगिज़ ज़रा बराबर दरियर नहीं करना चाहिए। अगर हम तमाम कामों को पूरे खुलूस से दिल के साथ अल्लाह रसूल अल्लाह की खुशनुदी के लिए अंजाम देंगे तो उम्मीद ये है कि ये रमजान हमारी जिंदगी का तारीखी रमजान बन सकेगा। और मजीद इस सिलसिले में हमें ये कोशिश करना होगी कि जब हमारा खत्म हो तो हम ये अहद कर लें कि अब हमारी वो जिंदगी कि जो कोरोना वायरस से पहले थी, लॉकडाउन का कानून नाफिज होने से पहले थी,
वो जिंदगी रिपीट न होने पाएंगे, वो जिंदगी अब हमसे दूर हो जाए और हम नई जिंदगी नए सिरे से उस तरह से बसर करें जैसा अल्लाह को मुतारबा है, जैसा हमारा नबी हमसे चाहता है, जैसा हमारा इमाम हमसे चाहता है, जो कुरान का मुतालबा है, जो अहादीस मासूमीन का मुतालबा है। हम नई जिंदगी अल्लाह और रसूल की इताअत व फरमाबरदारी में बसर करें। एक जिंदगी चार रोजा है, ये सिर्फ मुहावरा नहीं बल्कि हकीकत है, और नहीं मालूम कि हम इन चार दिनों में कितना वक्त सर्व कर सकें और कितना वक्त नहीं सर्व कर सकें। लिहाजा हमें कोशिश ये करना चाहिए कि जो भी वक्त हमारे जिंदगी का बाकी बचा है हम उसे अल्लाह की इबादत और इताअत में बसर करें, शैतान की इबादत और फरमाबरदारी से और ख्वाहिशात नफ्स की पैरवी से अपने आप को दूर रखें, दुनिया की मोहब्बत को अपने दिल से निकाल कर फेंकें और आखिरत के लिए हम अपना सर्व करें और अपनी आखिरत और आकिबत बनाने की कोशिश करें कि यही हकीकत कामयाबी है। दुआ है कि अल्लाह अपनी तौफीकात हमारे शामिल हाल फरमाए और ऐसे असबाब फराहम करें कि हम वाकई इस मुबारक को अपनी जिंदगी का तारीखी और यादगार रमजान बना सकें, उसकी तौफीकात मजीद शामिल हाल हो ताकि हम गुरबा मसाकिन की मदद कर सकें और हम अपने जमाने के इमाम के जहूर के लिए अपने आप को आमादा कर सकें और ये वबा पूरी दुनिया से खत्म हो और तमाम मोमना तमाम उलमाए आलाम मराजी इजाम और खास तौर पर पूरी दुनिया की संगत इस वबा से महफूज रहे और जो लोग इसमें मुबतला हो चुके हैं अल्लाह उनको शफाए कामिल मरहमत फरमाए और हमारे इमाम जमाना के जहूर में ताजीर फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।